भाई लोग क्या न्यूज लाया हूँ, बेहोश हो जाएंगे आप लोग सुनकर। क्योंकि जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा कि हमारे रोहित भाई की न्यू हॉलैंड 36 थी, यानी हमारा बुलडोजर फुल मॉडिफाई हुआ था, लेकिन उसके साथ एक भी ट्रैक्टर का टोचन नहीं हुआ। मतलब सीरियस वाला फ्रेंडशिप वाला तो सुखसेन भाई ने किया ही था, तो टोचन क्यों नहीं हुआ लो रोहित भाई ने आखिरकार बता ही दिया। काफी टाइम से इसके बतेरे मजे ले लिए, वो तेरे पब्लिक कदा के बैठ ली टोचन करने के लिए। भाई किसी ने भी हानि करी, बहुत ट्रैक्टर वालों से पूछा भाई, 5 ट्रैक्टर 10 ट्रैक्टर 15 ट्रैक्टर 20 ट्रैक्टर भी गए भाई कि भाई 5 तू ले आ 5 तू ले आ 5-10 हमारे भैया भाई कोई नहीं लेके आया। फिर 5-10 ट्रैक्टर हम टोचन करना चाहते क्योंकि भाई 5-10 से पहले खींच दिए थे बिना टायरों के। इब डबल टायर में तो भाई कम से कम 15-20 ट्रैक्टर 25 ट्रैक्टर थे मिले भाई।